वाली चाय, मॉर्निंग टी। इसमें दूध ले लिया है, अदरक डाल दिया है, चाय पत्ती डाल दी है, चीनी डाल दी है, चाय में जो हम उबाल आने देंगे। देखिए मेरा उबाल जो है बहुत अच्छे से आ रहा है। सर्दियों के मौसम में चाय तो बहुत अच्छी लगती है। इसको जो है थोड़ा सा पका लेंगे।